हे गाइस, तो आज हम बनाने वाले हैं डार्क फैंटेसी मग केक। जिन्हें डार्क फैंटेसी पसंद है उन्हें तो ये रेसिपी बहुत अच्छी लगने वाली है। तो एक माइक्रोवेव सेफ मग लीजिए, उसमें मैदा, कोकोआ पाउडर, शुगर, बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा डालकर मिक्स कर लीजिए। मैंने सारे इंग्रेडिएंट्स और इनकी मेजरमेंट्स नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, आप जाकर चेक कर सकते हैं। अब इसमें वेट इंग्रेडिएंट्स के लिए ऑयल, वनीला एसेंस, विनेगर और दूध डालें एंड अपने बैटर को मिक्स कर लें। अगर आपको लग रहा है कि आपकी बैटर की कंसिस्टेंसी सही नहीं है तो इसमें और दूध डालें। एंड अब लास्ट में 6 डार्क फैंटेसी को छोटे छोटे पीसेस में तोड़कर अपने बैटर में मिक्स करें और 2 मिनट माइक्रोवेव कर लें एंड आपका डार्क फैंटेसी मग केक तैयार है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे ट्राई करें और मुझे ज़रूर बताएं। एंड फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम एंड डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर, कमेंट एंड यस सब्सक्राइब। नीचे बेल आइकन को भी दबा दें कि आपको नोटिफिकेशंस मिल जाए। थैंक यू।